सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में टोरेक्स सिरप के बारे में जानेंगे। नेम क्या है, कंटेन यानी कि कंपोजिशन एंड उसका यूजेस क्या है, इसके बारे में। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नेम टोरेक्स, कंटेन यानी कि कंपोजिशन, इट कम्बिनेशन ऑफ 4 मेडिसिन, यानी कि ये एक 4 मेडिसिन का कम्बिनेशन होता है। डाइफिनाइल हाइड्रामिन, अमोनियम क्लोराइड, टारपीन हाइड्रेट एंड उसके साथ साथ सोडियम सिट्रेट, इन चारों मिलके इसका कम्बिनेशन किया जाता है, जो कि बहुत ही अच्छा एक सिरप है। मार्केट में भी अवेलेबल पाया जाता है। किसी भी मेडिकल स्टोर से आप इसको आसानी से खरीद कर सकते। यूजेस, इट ट्रीटमेंट ऑफ कफ, ये एक कफ सिरप है। कफ का ट्रीटमेंट में ज़्यादातर यूज़ होता है। मार्केट में भी अवेलेबल पाया जाता है।